बच्चों को सर्दी या जुकाम होने पे हमारी दादी और नानियाँ जायफल खिलाने की सलाह देती है। इससे अपच, मुंह के छाले और पेट की समस्याएं दूर रहती है। बच्चों की इम्यूनिटी बहुत कमज़ोर होती है, ऐसे में उन्हें सर्दी जुकाम सबसे ज़्यादा परेशान करती है। बच्चे को सर्दी होने पे जायफल खिलाने से राहत मिलती है। जायफल तासीर में गर्म होता है, इसे खाने से शरीर में गर्मी आती है। खांसी होने पे जायफल को पीसकर शहद में मिलाकर बच्चे को चटाने से आराम मिलता है। जायफल एंटीबैक्टीरियल और एंटीबायोटिक गुणों से भरपूर होता है। इसे खाने से सीजनल बीमारियां दूर रहती है। रात में सोने से पहले बच्चे को जायफल खिलाएं। जायफल पीसकर घी में मिलाकर लगाने से कफ के कारण जकड़न नहीं होती है।